सो एवरीवन, कैसे आप सब। तो आज हम कंडे जा रहे हैं घास काटने के लिए। तो मैं भी जा रही हूँ। आज कंडे का डे 1 शॉट्स आएंगे, 2-3 दिन लगेंगे। और साथ में नेपाली लोग जा रहे हैं, नेपाली भाई लोग, मतलब नेपाली भी जा रहे हैं। वो पीछे से, मैं जा रही हूँ आगे। सो चलते हैं कंडे। ऊपर जाके व्यू दिखाती हूँ आपको। आजकल यहाँ पे घास का सीज़न चल पड़ा है। इस बार बहुत लेट हो गया बारिशों के कारण। वैसे तो इस टाइम सितंबर तक ख़त्म भी हो जाता था, बट अभी तो हम यहाँ अभी शुरू कर रहे हैं क्योंकि इस बार बारिशें बहुत थी, इसलिए हर काम लेट। तो अभी कंडे यहाँ से मतलब आधा एक घंटा लगेगा। यहाँ पे कितना लैंडस्लाइड हुआ है। यहाँ पे पानी का कनेक्शन होता था लोगों का, वो भी सारा लैंडस्लाइड में चला गया है। तो यहाँ देखिए गाइस, में कितना पीछे बाढ़ आया था बारिशों में। यहाँ इतना ऊपर, यहाँ से यहाँ मौसम भी आज पता नहीं